तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ एक नई रेसिपी। तो आज हम बनाएंगे काढ़ा। तो ये काढ़ा खांसी जुकाम में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो बदलते मौसम के साथ साथ खांसी जुकाम की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है, इसलिए मैंने ये काढ़ा बनाया है। तो फ्रेंड्स, आप भी इसे एक बार ज़रूर बना कर देखिए और कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको ये कैसा लगा। तो ये बहुत ही कम चीज़ों में इजीली बन जाता है। तो इसके लिए हम यहाँ पर लेंगे एक पैन और उसमें ऐड करेंगे 2 गिलास पानी। गैस का फ्लेम कर देंगे ऑन। ये हमारे किचन की चीज़ों से इजीली बन जाता है। ये सब चीज़ें हमारे पास अवेलेबल होती हैं, तो इसलिए मैंने ये बनाया है। तो यहाँ पर मैंने इसमें ऐड किए हैं 3 तेज़पात के पत्ते और अब हम इसमें ऐड करेंगे 5 से 6 लौंग। तो ये गले से बलगम निकालने में बहुत ही फ़ायदेमंद होती हैं। और अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे अदरक। आप चाहे तो इसे ग्रेट करके डाल सकते हैं। और अब हम ऐड करेंगे 4 हरी इलायची। और अब इसमें जाएंगी 10 से 12 काली मिर्च, जिन्हें मैंने क्रैश कर लिया है। आप चाहे तो ऐसे ही डाल सकते हैं, बट क्रैश करने से अच्छा फ्लेवर आता है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे 2 टुकड़े दालचीनी के। आप चाहे तो इसे पीस कर डाल सकते हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे काला नमक 1 टीस्पून। इसमें पोटेशियम मैग्नीशियम भरपूर मात्रा में होता है, तो ये हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून अजवाइन। और अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून हल्दी पाउडर। ये हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे गुड़। ये मैंने बहुत पुराना और काला गुड़ लिया है, इसका कलर चेंज हो चुका है। जितना गुड़ पुराना होता है उतना ही काढ़े के लिए अच्छा होता है। तो अब हम इसमें बॉईल आने देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें बॉईल आ चुका है। और अब हम इसे आधा रहने तक अच्छे से पकाएंगे। 5 से 7 मिनट में ये अच्छे से पक जाएगा और आधा रह जाएगा। तो ये काढ़ा बहुत ही फ़ायदेमंद होता है हमारे लिए। तो एक बार ट्राई करके ज़रूर देखें। तो देखिए फ्रेंड्स, ये पककर आधा रह चुका है। अब हम इसे छान लेंगे। एक चलनी की हेल्प से हम कप में इसको छान लेंगे। तो इसे हम सुबह, दोपहर, शाम 3 बार पिएंगे तो हमें बहुत फ़ायदा मिलेगा। तो एक बार ट्राई करके ज़रूर देखें। खांसी जुकाम ठंड वगैरह में ये हमें बहुत ही फ़ायदा देता है। तो प्लीज़, अगर आपके लिए ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ।